ये दादी मुर्गी के सभी अंडों को खा जाती है, लेकिन फिर भी दादी का पेट नहीं भरता तो दादी मुर्गियों को पकाकर खा जाती है, लेकिन फिर भी दादी की भूख खत्म नहीं होती। तो दादी कबूतर के पास जाती। कबूतर अपनी जान बचाने के लिए दादी को ढेर सारे पिज्जा से भरा ट्रैक को ला देता है। दादी जैसे ही पिज्जा खाती, अचानक से दादी का पेट खराब हो जाता है। दादी के पेट से गंदगी निकलने लगती है। फिर कबूतर दादी को एक दवा लाकर देता है। दादी दवा को खाते ही मोटी दादी से पतली दादी में बदल जाती है, लेकिन कबूतर रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।